हाय फ्रेंड्स, सोनू सूद सर ने ये चैरिटी फाउंडेशन को अनाउंस किया है। इसमें से आप देख सकते हैं, और ये जिसमें से आईएएस के लोग तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए वो स्कॉलरशिप कोचिंग के बेस में चालू किया इन्होंने, जिसकी डेट देख पाएंगे आप यहाँ पे लास्ट 30 जून तक है। तो अप्लाई कर सकते हैं आप लोग। अप्लाई करने के लिए नीचे लिंक दी है, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। जो कि फॉर्म है, फॉर्म में जाके अपना उनको रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। थैंक यू।